तो फिर रोजा उसका फासिल नहीं होगा। इसी तरह ग्लूकोज चढ़ाना या फिर खून देना, किसी को खून की जरूरत पड़ गई हो उसको खून देना है, या अपने को खून की जरूरत हो किसी से खून ले रहे हैं, तो इसकी भी शरीयत ने गुंजाइश रखी है कि खून दे सकते हैं, खून ले सकते हैं। और आखिरी मसला ये है कि रोजा अगर टूट जाए तो क्या करना है। दो हदें शरीयत ने लाजिम की है रोजा टूटने पर, कज़ा तो करना ही है। रोजा टूटने पर अगर जानबूझकर तोड़ा गया है तो पहली चीज तो ये है कि उसको 60 लगातार रोजे रखने होंगे, 60। अगर दरमियान में एक भी छूट गया तो फिर शुरू से 60 लगातार रोजे रखने पड़ेंगे। और उसके अलावा दूसरी चीज ये है कि अगर कोई शख्स रोजा नहीं रख सकता है तो उसको 60 मिस्कीनों को खाना खिला